भाई ये फोर्थ फ्लोर का है। और क्योंकि जो पाइप लगी है और लगातार बारिश हो रही है तो पाइप जो नीचे ज़मीन में गई है वो नीचे पानी भेज नहीं पा रही, तो पानी जाहिर से बात है पाइप भर के ऊपर आ चुका है। तो जो सबसे ऊपर वाला फ्लोर है वहाँ भी पानी आ चुका है। Cek,